तो नमस्कार दोस्तों, ये गाड़ी है स्विफ्ट और ये डीजल की गाड़ी है। इस गाड़ी में दिक्कत थी, ये जो क्लिच है ना, ये क्लिच काम नहीं कर रही थी। तो इस क्लिच काम करने की वजह थी इसके अंदर एयर आ गई थी, तो इसकी एयर निकाली है तो इसमें गियर लगना चालू हो गए हैं और क्लिच भी सही काम कर रही है। तो भाई जब भी कोई ऐसी दिक्कत आए तो आप हमेशा गाड़ी की एयर निकलवानी है, चाहे वो ब्रेक की हो चाहे क्लिच की हो। धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना और थैंक यू वेरी मच।